एक एक रोग के 10-10 उपाय बताता हूँ। वात पित्त कफ पहले प्रधान 3 रोगों के लिए, फिर बीपी शुगर थायराइड अस्थमा अर्थराइटिस रोमेटॉइड अर्थराइटिस फाइब्रोमाइल्जिया पार्किंसंस पैरालिसिस डिमेंशिया अल्जाइमर सेरेब्रल पैलिसी विल्सन डिजीज ENA एवियन HLV27 और एंक्लोजिंग स्प्लाइटिस, ये सब वात रोग है। एक एक रोग के लिए हम 10 उपाय बताते हैं, जिससे कि कम से कम आपकी जैसी अनुकूलता हो वैसा कोई ना कोई आप उपाय कर सके। भस्त्रिका, अब जिनका फेफड़ा कमजोर है उनको 10, 20, 30 मिनट ये भस्त्रिका प्राणायाम करना। रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रेंथन करने के लिए, कफ रोगों के लिए। कफ रोग ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो ही मोटापा बढ़ता है। कफ शरीर में वृद्धि हो जाती है, उसी से शरीर में गांठें बनती हैं। कफ की वृद्धि होने से मेद वृद्धि होती है, ये सिस्ट बढ़ती हैं। कफ की वृद्धि होने से ही ज़्यादा प्रमाद बढ़ता है, नींद ज़्यादा आती है, और कफ बढ़ने से ही कफ कोल्ड सर्दी जुकाम और फिर ये लंग फाइब्रोसिस सार्कोडाइसिस बहुत खतरनाक रोग हो जाते हैं। निमोनिया होता है, बार बार आदमी मर जाता है। रेस्पिरेटरी सिस्टम के अटैक से सबसे ज़्यादा लोग मरते हैं पूरी दुनिया में। सबसे ज़्यादा मौतों का कारण दर्दों से आदमी मरता नहीं, कहराता हुआ, दुखी होता हुआ, पेनफुल लाइफ जीता रहता है। रेस्पिरेटरी सिस्टम के अटैक से ही मरता है। ये कफ वृद्धि होने से हार्ट अटैक होता है, कफ वृद्धि होने से अस्थमा का अटैक पड़ता है, दोनों से ही मरता है आदमी। वात से आदमी मरता नहीं है, जीता है दर्दों के साथ, पेनफुल लाइफ जीता है। पित्त से आदमी मरता नहीं है, एसिडिटी बढ़ जाती है, स्किन प्रॉब्लम्स हो जाती है, पेनक्रेटाइटिस हो जाता है, गुस्सा आता है। उसमें अपवाद रूप में कम मरता है जब पित्त बहुत अधिक बढ़ जाए और इतना बीपी बढ़ जाए कि ब्रेन स्ट्रोक, हार्ट अटैक, लीवर किडनी फेलियर हो जाए, तब जाकर के मरता। वो एक्सेप्शन है। सबसे ज़्यादा मौत होती है कफ वृद्धि होने से, 1000 बार तक भस्त्रिका सामान्य गति से। जिनके फेफड़े कमजोर हों, एक 1000 बार भस्त्रिका करना। फिर कपालभाति भी 5-10 हज़ार बार, अनुलोम विलोम। एक बात हुई। अब जरा करते रहो। अगली महत्वपूर्ण बात बता रहा हूं। जिनको कफ कोल्ड है उनको नस से करना चाहिए, और नस से भी 5 तरह का है। छोटे बच्चे हैं उनको बादाम रोगन का नस से करवाइए, थोड़ा सह लेते हैं उनको अणु तेल का, और 2-2 बूंद से शुरू कीजिए, फिर बाद में धीरे धीरे 5-5 बूंद। और जब कफ कोल्ड इतना ज़्यादा हो कि बेहाल हो रहे हैं आप, तो 10-10 बूंद डालिए, नाक को यहाँ तक भर दीजिए, एक बार अंदर जाने दीजिए, सब ठीक हो जाएगा। बादाम रोगन का सबसे सौम्य, जो बहुत सेंसिटिव हैं छोटे बच्चे, उनके लिए बादाम रोगन से शुरू करें, फिर अणु तेल से, फिर षडबिंदु तेल से, फिर सरसों के तेल से, और अल्टीमेट नस्य है ज्योतिषमती तेल। कफ कोल्ड सर्दी जुकाम चाहे 20-30 साल पुराना लोगों को नज़ला होता, मैंने देखा है, ठीक नहीं होता है। पहले लाइफस्टाइल डिजीज, बाद में वही क्रोनिक डिजीज, फिर वही जेनेटिक डिजीज, फिर वही इनक्योरेबल डिजीज, और फिर जिंदगी भर आप
इन बीमारियों को ढोते रहते हैं। तो नस्य बहुत बड़ा उपाय है। जलनेति सूत्र नेति बहुत बड़ा उपाय है। कुंजर पित्त निकालने के साथ साथ कब भी निकालता है, इसलिए प्रारंभ में वो भी करवाते हैं, फिर लपेट करवाते हैं पतंजलि बाम से, फिर दिव्य धारा से आपको स्टीम देते हैं। ये सारे उपाय बड़े जबरदस्त है कफ के लिए। कफ कोल्ड के 10 उपाय बता रहा हूं। नस्य उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जलनेति सूत्र नेति भी ना कर पाए तो नस्य जरूर करना है, फिर लपेट जरूर करनी है थोड़े दिनों के लिए। इससे बाहर से भी ताकत मिलेगी और अंदर से फिर श्वासारी क्वाथ पीना है। दिन भर दिव्य पेय पीना है, ठंडा पानी कतई नहीं पीना एक बार भी। दिन भर दिव्य पेय पीना है, सुबह शाम श्वासारी क्वाथ। और ज्यादा कफ कोल्ड हो तो उसमें पंचकोल और मिला सकते, पीपल पीपल अमूल चित्रक चव्यसूठ, इसको पंचकोल कहते हैं। सामान्य कफ रोग, अब इसकी भी कई श्रेणियां हैं, सामान्य, मध्यम और तीव्र कफ का वेग होता है। सामान्य में श्वासारी वटी, श्वासारी गोल्ड, जब तीव्र वेग हो जाए कफ कोल्ड का, और जब ऐसा लगे कि मौत होने की संभावना है, इतना ज़्यादा कफ बढ़ गया है कि कभी भी रेस्पिरेटरी सिस्टम चौक हो सकता है और ज़िंदगी खतरे में आ सकती है, तो एलोपैथी वाले तो उसको तात्कालिक रूप से स्टीराइड देते हैं। हम स्टीराइड नहीं देते, हम उसको स्वर्ण वसंत मालती और सहस्त्रपुटी अभ्रक भस्म देते हैं। और मैंने 1-2 को नहीं, हजारों लोगों को, जिनको मैं व्यक्तिगत तौर पर जानता हूं, छोटे बच्चों से लेकर के बड़ों तक को रेस्पिरेटरी सिस्टम के अटैक से बचाया है। करो। लगातार करना है, लगातार।